एनिमल्स जो उबासी लेते समय कुछ अलग ही दिखते हैं। पार्ट 2। नंबर 1, गोरिल्ला। गोरिल्ला जब उबासी लेता है तो कुछ ऐसा दिखता है। ये तो काफी खतरनाक उबासी ले रहा है, लेकिन ये अपनी जीभ क्यों हिला रहा है। नंबर 2, स्नेक। देखो सांप तो पहले से ही काफी खतरनाक होता है, लेकिन ये जब उबासी लेता है तो और भी कितना खतरनाक दिखता है। ये इतना बड़ा मुंह खोल रहा है कि लग रहा है अपने से बड़ा जानवर को भी निगल लेगा। नंबर 3, हैमस्टर। देखो ये तो काफी छोटा सा क्यूट जानवर है, लेकिन ये जब उबासी लेता है तो कैसा दिखता है। देखो ये उबासी लेता है तो कुछ ऐसा दिखता है। अबे हैमस्टर तुम तो कतई डेंजर निकला यार। तो क्या कर रहे हो, जल्दी सब्सक्राइब करो।